अरे दो कौड़ी का शायर इमरान प्रतापगढ़ी, तुमने औकात से ज्यादा बात किया है रे। तुम वही हो ना जो अवैसी साहब के पीछे कुत्ता के जैसा दुम हिलाते फिरते थे। अरे तुम वही हो ना जो अवैसी साहब के नाम का, अकबर अवैसी साहब के नाम का नज़म गाते थे मुसारों में जाकर, गली गली में जाकर। अरे तुमको शर्म आना चाहिए रे इमरान प्रतापगढ़ी, तुमको शर्म आना चाहिए कि तुमने जिस थाली में खा रहे तुम वही थाली छेद किए। अरे तुमको शर्म आना चाहिए रे इमरान प्रतापगढ़ी कि जिस इंसान के वजह से आज तुम इस मुकाम पर हो, जिस इंसान के वजह से तुमको पहचान मिला, तुमने उसी को गलत कहा। अरे तुम क्या, तुम्हारे बाप राहुल गांधी भी उनके खिलाफ बोलने में 100 बार सोचते हैं, लेकिन तू एक दो कौड़ी का शायर जो नेता बना है अभी अभी, तो तुम अपनी औकात भूल गए और तुम अवैसी साहब को ही गलत बोल दिए। एक बात याद रख, कान खोल के याद रख लेना इमरान प्रतापगढ़ी, सीमांचल के अंदर कहीं पर भी अगर तुम नजर आए तो याद रख, ये राजा तुम्हें चैलेंज करता है कि तुम्हारा सामना हमसे होगा और तुमको हमारे सामने, हमको हमारे लोगों के बीच में तुमको ये चीज़ साबित करना पड़ेगा कि एमआईएम पार्टी बीजेपी का बी टीम है। अगर साबित नहीं कर पाया तो याद रख इमरान प्रतापगढ़ी, तुम्हारे गले में जूता का माला मैं डालूंगा। इसके लिए तुम्हारे चाहने वाले के हाथ से अगर मेरा वहां मार खा के मौत भी हो जाए तो भी मंजूर है, लेकिन जूता का माला तुम्हारे गले पे मैं डाल के ही छोड़ूंगा। याद रख, लिख लेना ये बात।